وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیا. اللهم صل علی سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلاة دائمة بدوام الملك الحي القيوم. نبی کا نام ہے ہر جا خدا کے نام کے بعد. نبی کا نام ہے ہر جا خدا کے نام کے بعد، کہیں درود سے پہلے کہیں سلام کے بعد. نبی ہیں سارے نبی پر شہ انام کے بعد. نبی ہیں سارے نبی پر شہ انام کے بعد، کہ دانا دانا ہے تسبیح کا امام کے بعد. ہر ایک روح نے بے شک بلا کہا لیکن، ہر ایک روح نے بے شک بلا کہا لیکن، رسول پاک علی روح السلام کے بعد. نبی کا نام ہے ہر جا خدا کے نام کے بعد، کہیں درود سے پہلے کہیں سلام کے بعد. منا علینا ربنا اذ بعث محمدا ایدہ بایدہ ایدنا باحمد ارسلہ مبشرا ارسلہ ممجدا صلوا علیہ دائما صلوا علیہ سرمدا صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. حاضرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ فتح کی آیت نمبر 9 آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. پہلے اس کا ترجمہ اور اس کے بعد اس کے متعلق چند گزارشات. وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم. ارشاد ربانی ہوا انا ارسلناک، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا، شاہدا و مبشرا و نذیرا، چشم دید گواہ بنا کر، خوشخبری سنانے والا اور اللہ سے ڈرانے والا. لتؤمنوا باللہ و رسولہ، چاہیے کہ ایمان لائیں لوگ اللہ پر اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. وتعزیر کیا تعظیم رسول کا، اور پھر ذکر کیا عبادت کا. اب ترتیب دیکھیے، پہلے تعظیم رسول کا ذکر نہیں، پہلے عبادت کا ذکر نہیں، پہلے ایمان کا. لتؤمنوا باللہ ورسولہ، کہ وہ ایمان لائیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو پہلے ایمان کا ذکر کیا اس لیے کہ ایمان سب سے مقدم. ایمان کے بغیر تعظیم رسول قبول نہیں، اور تعظیم رسول کے بغیر عبادت قبول نہیں. ترتیب بتا دی قرآن نے، پہلے ایمان، پھر تعظیم رسول، اور پھر عبادت. اگر ایمان نہیں تو تعظیم رسول نہیں، اور تعظیم رسول نہیں تو عبادت قبول نہیں. کتنی نمازیں پڑھے، کتنے روزے رکھے، کتنے حج کرے، اگر دل میں ریسپیکٹ آف ہولی پرافٹ نتھنگ، عبادت نتھنگ، قبول نہیں، ریجیکٹ. کیوں؟ مین پرسنالٹی رسول کی ذات صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا، عبادت، نماز، تعظیم رسول، یہ سب کا حکم دے دیا، لیکن تعظیم کا طریقہ نہیں بتایا. تعظیم کیسے کریں؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کیسے تعظیم کریں؟ حکم دے دیا وتعزروا ہوا توقروا. علماء نے لکھا کہ ہر جائز طریقے سے رسول کی تعظیم لازم ہے، واجب ہے، ضروری ہے، کمپلسری ہے. اگر نہیں کرو گے اعمال برباد،
अंतह बता मालूम अंतुम लाता शुरू, अमल बर्बाद हो जाएंगे तुम्हें पता भी नहीं चले। अब एक जुमला है जो आमतौर पे लोग बोलते हैं, खास तौर पे वो दूसरे लोग, हमारे लोग नहीं, हमारे तो मानते हैं सारे। कहां लिखा है ये, कहां लिखा है ऐसे ताजिम करो। हमने कहा सहाबा से पूछो कहां लिखा है, सुभान वो बताएंगे कहां लिखा है। सबसे पहले तो उन्होंने की ना, हम तो बाद में कर रहे हैं, पहले उनसे पूछो कहां लिखा है। किसने कहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू करें तो उनका पानी अपने हाथों पे ले, किसने कहा? हजरत उर्वा बिन मसूद रजी अल्लाह ताला ईमान लाने से कब हुदैबिया के मकाम पर पहुंचे, अजीब गरीब मंजर देखा, हुजूर पुर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमा रहे और जो पानी चेहरे मुबारक से लगकर जमीन की तरफ जा रहा है अपने हाथों पे ले, किसी ने अपने रुमाल पे ले लिया, किसी ने अपने दामन पे ले लिया। हैरान होकर देख रहे कैसे दीवाने, कैसे मोहब्बत करने वाले। फिर उसने एक और हैरान कुन मंजर देखा, जो करीब थे उन्होंने तो पानी ले लिया हाथों पर, रुमाल पर, कपड़े पर, दामन पर, जो दूर थे वो क्या करते, मजमे कसीर है ना, काफी लोग हैं, तो जो करीब थे उन्होंने ले लिया, जो दूर थे उन्होंने उस सहाबी के हाथ पर अपने हाथ को मला जिसके हाथ पर पानी गिरा और फिर वो हाथ अपने जिस्म पर मल। कहां लिखा था? कुरान ने कहा था मेरा महबूब वजू करे तो तुम अपने हाथों को फैला दो पानी गिरने ना दो। किसने कहा था? इश्क ने कहा था, मोहब्बत ने कहा था, लव ऑफ होली प्रॉफिट ने कहा था, रसूल महबूब वजू कर रहा है पानी नीचे नहीं गिरना चाहिए, नहीं गिरने दिया। अब उनसे पूछो कहां लिखा, क्या मतलब हर जायज तरीके से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तादीम रिस्पेक्ट लाजिम है, जरूरी है, कंपलसरी हर एक साहिब ईमान पर। और सहाबा ने करके दिखा दिया। और तादीम कैसी, अच्छा कुरान ने तरीका नहीं बताया, कुरान ने नहीं कहा ऐसे करो, इश्क रसूल ने कहा, मोहब्बत रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कर दिया। अगर गलत होता तो सरकार मना फरमा दे, कहते क्या कर रहे हो, हट जाओ, वजू कर लो, कर रहे नहीं, वो भी जानते हैं ये मेरे दीवाने हैं, ये मुझसे मोहब्बत करने वाले। और मैं सोचने लगा रसूल ने मना नहीं किया, सहाबा करते रहे, पानी का कतरा जमीन पे नहीं गिरने दिया, जमीन भी तो कर रही होगी दीवानों मेरे ऊपर भी तो कुछ गिरने, सारा फैज तुम ही ले जाओ, वो भी तो तरस रही है उस पानी के लिए जो जिसमें रसूल चेहरा मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगकर जमीन की तरफ गिर रहा। ये है ताजीम रसूल, रिस्पेक्ट ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा नहीं और मना भी नहीं फरमा। अच्छा ताजीम के चार तरीके हैं, चार, कितने तरीके, फीर फीर मनीर पहला तरीका कयाम, रुकू, सुजूद और दो जानू बैठना, जैसे नमाज में हम बैठते हैं दो जानू बैठना कहते हैं, ये चार तरीके हैं ताजीम के। दो सिर्फ खालिक के लिए और दो मखलूक के लिए, सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए, गैरुल्लाह को सजदा नहीं। सरकार ने फरमाया अगर मैं किसी को हुक्म देता सजदे को तो औरतों को हुक्म देता कि शौहरों को सजदा कर, लेकिन सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए, किसी के लिए। रुकू अल्लाह के लिए, रुकू जानते हैं झुकना नमाज में, कोई आया आप उसके लिए ऐसे झुक गए, नथिंग, दिस इज रॉन्ग। क्या करें, सिर्फ अल्लाह के लिए सजदा रुकू, कयाम मखलूक के लिए,
कोई बड़ा आया आप खड़े हो गए, सब के सब खड़े हो गए, कोई आलिम आया तो खड़े हो गए, कोई पीर आया तो खड़े हो गए, उस्ताद आया तो खड़े हो गए, वालदैन आया तो खड़े हो, सबके रिस्पेक्ट है ना, ये जायज। और कौन सा तरीका रहेंगे भूल गए, दो जानू बैठना, आप भी भूल गए तो आगे क्या करो, दो जानू बैठना, अरे जैसे नमाज में बैठते हैं ना, आप बैठ सकते हैं, आप ये साहब बैठे, ये लोग बैठे, हराम नहीं है, जायज है। किसी बड़े के सामने इस तरह बैठना जायज है, उसके एहतराम में खड़ा होना जायज है, लेकिन सजदा हराम, रुकू हराम। तो ये चार तरीके जो हैं, दो खालिक के लिए और दो मखलूक के लिए। नबी पाक अलैहि सलातो वस्सलाम तशरीफ लाते थे, सहाबा खड़े हो जाते, कयाम फरमा, सरकार आ रहे, कयाम। अच्छा, कयाम की भी किस्में हैं, एक है कयाम ताजीमी और एक है कयाम मोहब्बत। कयाम ताजीमी, यू स्टैंड रिस्पेक्ट फॉर एल्डर ब्रादर या एल्डर एनी पर्सन, जो भी आपसे बड़ा, आप खड़े हो गए, रिस्पेक्ट ताजीम, कयाम ताजीम। एक है कयाम मोहब्बत, अगर छोटा बड़े को देखकर खड़ा हो जाए तो कयाम ताजीमी, और बड़ा छोटे को देखकर खड़ा हो जाए कयाम मोहब्बत। समझ में आई? अब मिसाल दे दूं ताकि बात बिल्कुल जहन में बैठ जाए। नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम तशरीफ फरमा, सरकार की शहजादी खातून जन्नत सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ लाई, आका देखकर खड़े, उनकी पेशानी को बोसा दिया, हाथ पकड़ के अपने करीब बिठाए। ये कौन सा कयाम है? कयाम मोहब्बत, बड़ा छोटे को देखकर खड़ा, मोहब्बत, मेरी बेटी आई, मेरी शहजादी आई, अपने पास बिठाए। और जब हुजूर पर नूर अलैहि सलातो वसलाम खुद तशरीफ ले गए खातून जन्नत रजी अल्लाह तआला के घर, मैं जाऊं देखूं कि बेटी का हाल क्या है, उन्होंने देखा बाबा जान आए हैं, खड़ी हो गई। कौन सा कयाम? कयाम मोहब्बत, कयाम ताजीम, छोटा बड़े को देखकर खड़े हो गए कयाम ताजीम, और सरकार खड़े हो गए यानी बड़ा छोटे को देखकर कयाम मोहब्बत। अच्छा, ये कयाम भी बड़ी अजीब चीज है, यही कयाम नामे आमाल में नेकियों का इजाफा करे, और यही कयाम नामे आमाल में गुनाहों का इजाफा। कयाम है, कयाम जाते हैं खड़ा होना, यू स्टैंड, खड़ा होना, कैसे प्रैक्टिकल करके देखो। एक आदमी अपने घर में बैठा है, ऊपर मेज पर या किसी ऊंची जगह शराब की बोतल रखी, वो उठाने के लिए खड़ा हुआ, मैं उठा के पीऊं, कयाम हुआ, गुनाह है, नामे आमाल में गुनाहों का इजाफा, कयाम जायज। एक हराम चीज उठाने के लिए खड़ा हुआ, मैं इसको पी लूं, और एक शख्स है घर में बैठा है, कुरान मजीद फरकान हमीद ऊपर रखा है, वो खड़ा हुआ, मैं इसको उठाकर तिलावत कर लूं, जायज है, नामे आमाल में नेकियों का इजाफा हो रहा। तो यही कयाम हराम हो जाए, यही जायज हो, यही नामे आमाल में नेकियों का इजाफा करे, और यही नामे आमाल में गुनाहों का इजाफा करे। इसलिए मुतलक कयाम को देखकर फतवा मत लगाओ, कहते क्यों खड़े हो गए या नबी सलाम अलैहि, क्यों खड़े हो गए? अच्छा, कहते तुम्हें क्या नजर आते हैं? क्या नजर आते हैं? हमने कहा नजर आ सकते हैं, नजर आ सकते हैं,
कि क्या वो आते हैं? हमने कहा आ सकते हैं, तुम रोक नहीं सकते। उनकी शान है, उनकी महफिल है, हमने महफिल सजा दी, तशरीफ ले आए, मेहरबानी करम फरमा दे, ज्यारत करा दे और मेहरबानी। हम तो खड़े हो गए दादी, अगर करम फरमा दे तो उनकी मेहरबानी, उनके लिए मुश्किल नहीं, ये सारी महफिलें उन्हीं की। अब आप एक जुमला देखें ना, कहीं नाथखानी होती है तो कहते बारगाहे रिसालत में नाथ पेश कर रहे। किसकी बारगाह है? ये सब उन्हीं की बारगाह। बारगाहे रिसालत में दुरूद पड़े, किसकी बारगाह? हर जगह उन्हीं की बारगाह, हर महफिल उन्हीं की महफिल। अब कहते क्या तुम्हें नजर आते हैं? तो हमने कहा ताजीम के लिए नजर आना जरूरी नहीं, ताजीम करने के लिए जिसकी आप ताजीम कर रहे हैं मुअज्जम, उसका नजर आना जरूरी नहीं। क्यों? बैतुल्ला तुम्हें नजर आता है, क्यों ताजीम करते? शरीयत ने हुक्म दिया ना, वॉशरूम में न मुंह हो न पीठ हो, समझ गए, न चेहरा हो न बैक, इस तरह हो। क्यों? बैतुल्ला की ताजीम नजर आ रहा है नहीं। एक शख्स ने बैतुल्लाह की सिम थूक दिया और वो अपनी जमात में इमामत कराते थे, हुजूर पुर्नूर अलैहिस्सलाम को पता चला, फरमाया आइंदा ये इमामत ना कराए, इसके दिल में बैतुल्लाह की ताजीम नहीं। जब वो आए इमामत कराने के लिए, लोगों ने मना कर दिया, नहीं आप नहीं करा सकते। क्यों? हुजूर अलैहिस्सलाम ने मना फरमाया। क्यों मना फरमाया? कि थूक दिया बैतुल्लाह की तरफ, ये ताजीम के खिलाफ है, अदब के खिलाफ। तो जो काबे की ताजीम ना करे उसके पीछे नमाज जायज नहीं, तो जो काबे के काबे की ताजीम ना करे उसके पीछे कैसे जायज? उसके पीछे कैसे जायज? बात समझ में आ रही है? तो ताजीम जरूरी है, लाजमी है, ये ईमान का हिस्सा, और अगर नहीं करोगे तो आमान बर्बाद हो जाए। और सहाबा ने कैसी ताजीम की? हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला सरकार के चचा, किसी ने सवाल किया आप बड़े हैं या हुजूर अलैहिस्सलाम बड़े हैं, मतलब उम्र में एज वाइज कौन बड़ा है? पूछ लेते हैं जैसे आपस में एक दूसरे पूछे, भाई ये बड़े हैं या ये बड़े, दो भाई हैं उनसे पूछ लिया आप दोनों में कौन बड़ा है, पूछते। तो हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर अलैहिस्सलाम के चचा, अंकल ऑफ फौजी प्रॉफिट, तो उनसे पूछते हैं आप बड़े हैं या हुजूर अलैहिस्सलाम बड़े हैं? अब जवाब सुनो, अदब देखो, मोहब्बत देखो, ताजीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब क्या दिया? अब चचा जो है भतीजे से बड़ा ही होगा ना या छोटा होगा, बताओ? उमर मदार साहब शमीर से बड़े हैं छोटे? बड़े हैं। क्यों बड़े हैं? पैदा पहले हो बाद में हो जाते क्या वो? तो चचा तो बड़ा होगा, लेकिन अब अदब देखो, जवाब ये दिया बड़े तो वही हैं, पैदा मैं पहले हो गया। ये है मोहब्बत रसूल, ये है मोस्ट रिस्पेक्ट ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़े वही हैं, हाँ पैदा मैं पहले हो गया। यानी अल्फाज में भी, बोलने में, कहने में भी ये गवारा ना किया कि कह दे कि मैं उनसे बड़ा हूं, नहीं मैं बड़ा नहीं, बड़े वो ही है, पैदा मैं पहले हो गया। और हकीकत ये कि सारी बड़ाइयां उन्हीं के लिए, बड़ा वो है जो उनके कदमों में पहुंच जाए, वही सबसे बड़ा। बाद खुदा बुजुर्ग तुई, किस्सा मुख्तसर, अल्लाह के बाद सारी अजमतें रसूल के लिए हैं, सारी रिफातें रसूल के लिए हैं, सारी बुलंदियां रसूल के लिए हैं। अब जिसको अजमत रिफात बुलंदी चाहिए वो रसूल के कदमों में, जो कदम में पहुंच जाए वही सबसे बुलंद। ये है सहाबा का अदब, कहने में भी
सोचा कि मैं ये कहूंगा तो ये भी बेअदबी है, ये भी गुस्ताखी है कि मैं कहूं कि मैं उम्र में बड़ा हूं। नहीं, बड़े वही हैं पैदा में पहले हो गए। कितनी मोहब्बत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो ये है ताजीम रसूल। कुरान ने कहा वतु अज़िरूहु वतु अक्तिरूहु, ताजीम करो तौकीर करो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम। तो हजरत उर्वा बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने जब वापस गए ये सारा मंजर देखकर, वुजू करते हुए सहाबा को पानी लेते हुए अपने जिस्म पर मलते हुए, अब काफिर सवाल करते हैं बताओ क्या देखा, जंगी तैयारी क्या है, सामान हरब क्या है, वेपन्स असलहा कितना है, किस तरह हम मार सकते हैं उनको। कहा नहीं मार सकते, भूल जाओ उनको नहीं मार सकते। क्यों? कहा जो लोग अपने नबी के वुजू का पानी जमीन पर नहीं गिरने देते वो खून क्या गिरने देंगे, वो खून क्या गिरने देंगे। कहा मैं बड़े बड़े बादशाहों के दरबार में गया, बड़े बड़े शहनशाहों के दरबार में गया और उनके मसाहिबीन को, उनके साथियों को, खुदाम को उनका अदब करते हुए देखा, लेकिन खुदा की कसम जैसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा उनका अदब करते हैं ऐसे किसी को नहीं देखा। क्या देखा तुमने? अरे उनके नबी वुजू करते हैं वो अपने हाथों को फैला देता, वो कुल्ली करते हैं ये अपनी चादर को फैला देता, वो अपने दामन को फैला देता कि नबी के वुजू का पानी जमीन पर न गिरने पाए। ये है उनकी मोहब्बत। ऐसी मोहब्बत करने वाले कहीं देखे? वो आका भी बेमिसाल था, वो गुलाम भी बेमिसाल, मोहब्बत करने वाले भी बेमिसाल। वो जात ही ऐसी थी कि जिसने देखा वो ही कुर्बान हो गए। मदीने तैयबा में एक काफिला आया, ऊंट लेकर आए, क्या मिले उस जमाने में, ये बहुत कीमती चीज सवारी के लिए, जैसे आजकल गाड़ी है ऊंट पे सवारी होती, घोड़ों पे सवारी होती। तो ऊंट लेकर आए, उसमें एक सुर्ख ऊंट और वो बहुत कीमती होता था, वेरी कॉस्टली। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ ले गए, आपके साथ और कोई सहाबी नहीं। आपने देखा कि ये काफिला आया है, एक ऊंट देखा, दूसरा, तीसरा, एक सुर्ख ऊंट पसंद कर ली, ये मुझे चाहिए। क्या कीमत है बताए कीमत? फरमाया अभी पैसे मेरे पास नहीं, मैं अभी घर जाके मैं तुम्हें कीमत भेज देता। ऊंट की रस्सी पकड़ी, सरकार चल दिए, मैं ये लेके जा रहा हूं, अभी घर जाके पैसे भेज दूं। उसने कर ले चले। अब जो काफिले का सरदार था उसने उस आदमी से पूछा, जो आदमी ऊंट लेकर गया है इसे तुम जानते हो? कहा नहीं, अननोन पर्सन। उसने पैसे दिए? नहीं। अरे अजीब बात, पैसे नहीं दिए, इतना कीमती ऊंट दे दिया, वो चला गया लेकर। जानते हो उसने क्या कहा? उसने कहा उसका चेहरा ही इतना प्यारा था, मैं उसी को देखता रह, मैं चेहरे को ही देखता रह। फेस इज वेरी ब्यूटीफुल, शाइनिंग फेस, रोशनी निकल गई सूरज की तरह। अच्छा, दूसरे से पूछा, तूने क्यों नहीं रोका इसको, एक अननोन आदमी उसको तुमने दे दिया। उसने कहा जब वो बोलता था तो ऐसा लगता था कि फूल झड़ रहे, मैं उसके खूबसूरत दांतों को देखता रह गया, मोती की तरह मैं उसी में गुम हो गया। हैरान, तुम लोगों ने रोका नहीं, पैसे भी नहीं आए। उसने कहा मैं जाके पैसे भेज दूंगा, और इतना कीमती ऊंट अगर पैसे नहीं भेजे तब हमारा तो नुकसान हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। अभी ये बातें कर रहे थे तो जो काफिले का सरदार था उसकी बीवी वो खेमे के अंदर बैठी थी, उसने पर्दा उठाया, उसने कहा सुनो अगर उसने पैसे नहीं दिए तो मैं दूंगी। उसने पीछे मुड़कर देखा, तू देगी? हाँ, तू जानती है? क्या जानती तो मैं भी नहीं। अरे जानती नहीं है फिर पैसे देगी? हाँ, उसने कहा है ना कि वो जाके पैसे भेजेगा,
और अगर नहीं भेजे, उसने कहा नहीं वो भेजेगा, इसलिए कि जब तुम लोग बातें कर रहे थे मैंने पर्दा हटाकर देखा, इतना हसीन चेहरा मैंने जिंदगी में नहीं देखा, इतना खूबसूरत चेहरा मैंने जिंदगी में नहीं देखा। वो चेहरा बता रहा है, सच्चे का चेहरा है, झूठे का नहीं हो सकता। वो जरूर देगा, और नहीं दिया तो मैं दूंगी। मैं एक नजर उसको देखा, मैं तो कुर्बान हो गई। ये है ब्यूटी ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने देखा वही कुर्बान। अब ये गुफ्तगू कर रहे थे, इतने में सहाबा आ गए, कहां हैं ऊंट वाले, कहां हम हैं, कहां ये हमारे आका ने कीमत भेजी, ले लो। उन्होंने कहां है वो, कहां फना जगह, हमें भी ले चलो, हम भी उनकी गुलामी इख्तियार करना। तो इंसान का चेहरा बता देता है सच्चा है या झूठा। तो अल्लाह ने चेहरा ही ऐसा प्यारा बनाया कि जिसने देखा वही कुर्बान हो गया। सहाबा की कैफियत कि कभी एक दिन भी ना देखें तो बेचैन बेकरार। हजरत सुबान रजी अल्लाह तआला सरकार के सहाबी, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदा का उम्मी वहाबी, मेरे माँ बाप कुर्बान। एक ख्याल आया, मैं बेचैन हो गया, बेकरार हो गया। फरमाया क्या है? ख्याल ये है कि इस दुनिया में अगर एक दिन आपको ना देखूं तो मैं बेचैन हो जाता, बेकरार हो जाता। मैं सोचने लगा कयामत के बाद जन्नत में आप तो अंबिया के साथ होंगे या उससे भी बुलंद मकाम पर, मैं पता नहीं कहां होऊंगा। अगर वहां आपको नहीं देखूंगा तो कैसे करार है, कैसे सुकून मिलेगा? सरकार ने फरमाया अल मर उमा मन अहब्बा, इस दुनिया में जो जिससे मोहब्बत करता है कयामत में उसी के साथ। अगर तुम चाहते हो कि रसूलुल्लाह का साथ मिले तो यहां सच्ची मोहब्बत करो, वहां उनके साथ। चाहते ना उनके साथ तो यहां सच्ची मोहब्बत करो। कुरान ने कहा व तो अज़िरूहु व तो अक्तिरूहु व तो सब्बहूहु बुकरतम व असीला, ताजीम करो तौकीर करो नबी पाक अलैहिस्सलाम। और ताजीम और तौकीर क्या है? आपने किसी को बुलाया, उसका इस्तकबाल किया, ये उसकी ताजीम है। उसके लिए घर को सजाया, ये उसकी ताजीम है। उसके लिए खाना लगाया, ये उसकी ताजीम है। उसका एहतराम किया, ये उसकी ताजीम है। उसका अदब किया, ये उसकी ताजीम है। जितने भी काम किए ये सब उसकी ताजीम है। इसी तरह रबीउल अव्वल में घर को सजाना ये रसूल की ताजीम है। महफिल मिलाद करना ये रसूल की ताजीम है। उनके फजाइल बयान करना रसूल की ताजीम है। उनके खसाइल बयान करना रसूल की ताजीम है। उनके शवाइल बयान करना ये रसूल की ताजीम है। जितने बयान हैं ये सब रसूल के लिए और ये सब उनकी ताजीम है। व तो अज़िरू व तो अक्तिरू, हर जायज तरीके से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ताजीम तौकीर अदब रिस्पेक्ट हर मुसलमान पर साहिब ईमान पर वाजिब है, लाजिम है, जरूरी है। कुरान ने कहा मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाहि फइन्नहा मिन तक्वल कुलूब, जिसने अल्लाह की निशानियों की ताजीम की ये दिलों का तकवा है। अल्लाह की निशानियों की ताजीम करना ये दिलों का तकवा, यानी दिल पाक होता साफ होता उसकी निशानियों की ताजीम करो। और मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अल्लाह की तमाम निशानियों में सबसे अफजल, सबसे बरतर, सबसे आला, सबसे बाला निशानी जो है वो हुजूर अलैहिस्सलाम की जात। इसीलिए तमाम निशानियों में सबसे ज्यादा ताजीम की जाएगी हुजूर अलैहिस्सलाम की, सबसे ज्यादा अदब किया जाएगा हुजूर अलैहिस्सलाम। वतो अज़िरू वतो अक्तिरू, तो कुरान अदब का हुक्म दे रहा, उनका नाम सुनकर चूमना ये भी ताजीम है, उनके जिक्र में बाअदब बैठना ये भी ताजीम है, उनके वाकयात बयान करना ये भी ताजीम है, उनकी सीरत पर अमल करना ये भी ताजीम है। ये सारी ताजीम में सारी चीजें ताजीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसलिए हमें ये चाहिए कि हम अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करें, जिन चीजों के करने का हुक्म दिया है वो करें, और जिनसे मना कर दिया उनसे रुक जाए। बाज़ अवकात ऐसा होता है कि आप बिजनेस कर रहे हैं,
कोई ऐसा मसला आया कि पैसा एकदम आ सकता है किसी भी तरीके से, मतलब नाजायज तरीके से जो हराम है, एक दिन में आप अमीर बन सकते हैं। लेकिन अगर आप ये देखें कि जिस तरीके से ये पैसा आ रहा है इससे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, तो हजारों लाखों करोड़ों भी हो तो उसको छोड़ दो, इसी में फलाह है, इसी में निजात है, इसी में कामयाबी। सूद हराम, कारोबार भी या इसके अलावा मना कर दिया ना, मना है क्या, हजारों करोड़ों रुपए भी आ जाए इसको मना कर दो, सरकार ने मना कर दिया। अगर इस तरह हम हुजूर अलैहिस्सलाम के हुक्म पर अमल करेंगे तो इस दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब। सरकार से मोहब्बत करें, खुद भी मोहब्बत करें, अपनी औलाद को भी, अपने बीवी बच्चों को भी मोहब्बत का दर्स दें। हम ये चाहते हैं कि औलाद हमारी फर्मा बरदार हो जाए, तो अगर ये चाहते हैं तो सबसे पहले औलाद को अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्मा बरदार बना। जब औलाद अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदार होगी, खुद ब खुद आपकी फर्मा बरदार होगी। यह हकीकत है, फैक्ट है। यही आज का दर्स है, वक्त क्योंकि खत्म हो चुका, मैं इसी पर इक्तफा करता हूं। इस पूरी गुफ्तगू का मैसेज यही है कि हम सबको सच्चे दिल के साथ नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत रखनी है, उनका अदब करना है, एहतराम करना है। हर वो चीज जिसका जाहिरी या बातनी ताल्लुक हुजूर अलैहिस्सलाम से है उसका भी अदब करना है, रसूल के शहर का भी अदब, रसूल की मस्जिद का भी अदब, रसूल के रोजे का भी अदब, रसूल के नाम का भी अदब, रसूल के जिक्र का भी अदब। हर वो चीज जिसका जाहिरी या बातनी ताल्लुक है उसकी ताजीम आप सब पर, हम सब पर लाजिम। यही ईमान का हिस्सा है और यही मोमिन होने की दलील है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नबी पाक अलैहिस्सलाम की सच्ची मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमाए, इसी मोहब्बत में जिंदा रहें और इसी मोहब्बत में मौत अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।